हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू एसएस टेक्निकल चैनल। आज मैं बजट रेंज में मिलने वाले दो पॉपुलर स्पीकर जो TWS फंक्शन के साथ आते हैं उनका साउंड टेस्ट करूंगा। बजट रेंज में और भी स्पीकर आते हैं, लेकिन उनमें ज़्यादा सा स्पीकर में TWS का फंक्शन नहीं है। मतलब आप दो पेयर ऑफ स्पीकर को एक साथ कनेक्ट कर सकते हैं। आप जब बोर्ड को ऑन करते हैं तो इसका एक 30% या 50% एक वॉल्यूम लेवल में ही ये ऑन होगा। जितने बार आप ऑन करेंगे उसी वॉल्यूम में ऑन होगा, कोई मेमोरी नहीं है। मीवी में भी वैसा ही है, लेकिन इसका जो वॉल्यूम है वो मैक्स में होता है। जितना इसका हाईएस्ट वॉल्यूम है उसमें ही ऑन होगा। आप जिस वॉल्यूम में बंद करेंगे उसी मैक्स वॉल्यूम में ही ऑन होगा। तो मैं इसका फिज़िकल ओवरव्यू पे नहीं जा रहा हूँ, सिर्फ साउंड टेस्ट करने वाला हूँ। पहले कुछ एनसीएस का म्यूज़िक मैं प्ले करता हूँ। तो आप देख पा रहे हैं मैंने दोनों स्पीकर का वॉल्यूम मैक्स कर दिया है। अभी बोट स्टोन 170 के साथ कनेक्ट कर लिया है मैंने। My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. मैं मैक्सिमम वॉल्यूम नहीं दे रहा हूँ, क्योंकि जो मेरा माइक है वो ठीक तरह से कैप्चर नहीं कर पाएगा। इससे आपको लगेगा कि स्पीकर फट रहा है, लेकिन वो स्पीकर फटेगा नहीं, वो माइक का प्रॉब्लम है। Rages around like an ocean. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you go around inside these parallel dimensions all alone, know I'll find you in my dreams. ट्रैक चेंज। Hold tight, dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You make can make me
forever. Stop in time. Yeah, I'm sorry. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, dripping paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. दोस्तों आपने इंडोर में इसका साउंड सुना, तो आपको, मुझे पता नहीं आपको कैसा लगा, क्योंकि आप जब सुनेंगे मोबाइल से, आप जब मोबाइल से सुनेंगे तो आपको इसका साउंड इतना पता नहीं चलेगा। लेकिन जो मुझे लगा अभी तक जो इसका साउंड टेस्ट करने में, तो बोट में आपको लाउडनेस, बैस और इसका जो ओवरऑल जो साउंड सुनने का जो मज़ा है मीवी से ज़्यादा अच्छा लगा।
अगर साउंड में ही आते हैं, सिर्फ साउंड की बात करें, अगर 900 रुपये में साउंड की बात करें तो मुझे इंडोर में बोट का साउंड ज़्यादा लाउड लगा, 20 to 30% लाउड लगा, बेस ज़्यादा अच्छा लगा, और ओवरऑल जो म्यूज़िक में जो मतलब ओवरऑल जो सिस्टम है वो मुझे अच्छा लगा। मीवी में अच्छा है लेकिन वो बोट से कम है। तो दोस्तों अब हम आ गए हैं बाहर, और जो स्पीकर है और मेरे पास ही माइक है, और जो स्पीकर है मुझसे लगभग 10 फीट की दूरी पे है। अभी हम इसका लाउडनेस टेस्ट करेंगे और देखते हैं आउटडोर पे इसका साउंड कैसा आता है। अभी मैंने बोट 170 के साथ कनेक्ट किया है, तो प्ले करते हैं म्यूज़िक। हंड्रेड 100% वॉल्यूम। अब मीवी के साथ कनेक्ट करता हूँ मैं। मैक्सिमम वॉल्यूम में चल रहा है। बोट मैक्सिमम वॉल्यूम। तो दोस्तों आपने इसका साउंड, दोनों का साउंड सुना। अभी लगता है अभी आपको पता लग गया होगा तो किस में ज़्यादा लाउडनेस है। तो माइक जब मैं स्पीकर के पास में रखूँगा तो आपको साउंड का उतना पता नहीं चलेगा, लेकिन अभी मेरा माइक स्पीकर से लगभग 10 फीट के दूरी पे है और मैं आउटडोर में रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। तो मुझे जो लगा बोट का साउंड मीवी से लगभग 30 to 40% ज़्यादा लगा मुझे बाहर पे, और साउंड सुनने का मतलब म्यूज़िक सुनने का जो मज़ा है वो बोट में मुझे ज़्यादा लगा।
मैं कुछ क्लासिकल सॉन्ग भी सुना जो मुझे बोट में ही ज़्यादा अच्छा लगा। मीवी में उतना मज़ा नहीं, मीवी का साउंड अच्छा है लेकिन बोट के तुलना में कम है। तो अगर आप सिर्फ साउंड की तरफ जाएं तो मेरा रिकमेंडेशन है आप बोट स्टोन 170 के साथ ही जाएं। ऑफ़र में आपको एक ही प्राइस में 900 रुपीज़ में मिल जाएगा। और अगर लुक्स की बात करें तो आपका खुद का पसंद है, आपको जो अच्छा लगे आप वो ले सकते हैं। लेकिन और एक चीज़ जो है बैटरी, किसी किसी को बैटरी मैटर करता है। तो बैटरी में मुझे बोट स्टोन में 1800 mAh की बैटरी है और मीवी में 2000 mAh की बैटरी है कि लेकिन बैटरी बैकअप जो है ना, तो उसमें मुझे मीवी का जो बैटरी बैकअप है बोट स्टोन 170 के से काफ़ी ज़्यादा लगा, लगभग डबल लगा। क्योंकि मीवी क्लेम करता है 24 आवर्स और बोट क्लेम करता है 6 आवर्स। तो इतना डिफरेंस तो नहीं है, लेकिन बोट स्टोन को अगर हम 100% वॉल्यूम में भी प्ले करेंगे लगभग 12 घंटे तो आपको आ ही जाएगा। लेकिन बोट स्टोन को आप मैक्सिमम वॉल्यूम में आप 6 घंटे से ज़्यादा प्ले नहीं कर पाएंगे। मेरे हिसाब से अब मुझे 4 से 6 घंटे के बीच में मिला है। और मीवी का आप 12 घंटे के अंदर इसका बैटरी ड्रॉप नहीं होता है। तो बैटरी के अगर बैटरी आपका मतलब साउंड से ज़्यादा आपको साउंड अच्छा भी चाहिए और बैटरी भी अच्छा चाहिए, आप मीवी के साथ जाइए। और अगर आपको साउंड थोड़ा बैटरी कम हो तो भी चल जाएगा तो आप बोट को लें। लेकिन मैं साउंड में क्लियर विनर बोट स्टोन 170 है। और ओवर अगर बैटरी और साउंड में जाएगा तो आप मीवी के साथ जा सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल के इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।